अब आएगी बेहतरीन। वो दिखाओ जरा साइड की दीवार टूट गई जिसकी है पानी आया। इधर आ जाओ, अंदर आ जाओ। ये पानी का वो दिखाओ बहाव। गड्डी का दिखाओ। ये पानी टूटा हुआ, यहाँ से दीवार तोड़ी है तो पानी देखो किसका निकल रहा है। वो साइड भी दिखाओ। एकदम सही टीवी चैनल बनेगा। बस हो गई।